अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। किसी भी मोबाइल को यूनिवर्सल जैक लगाने का आसान तरीका आपको बताने लगे हैं हम आज इस वीडियो में। ये हमारा मोबाइल है, सैमसंग का कीपैड मोबाइल है, जिसका ये मसला है कि ये चार्जिंग नहीं कर रहा। अच्छा, इसको सबसे पहले हमने खोल लेना है। पहले इसको मीटर से चेक कर लेते हैं कि कनेक्टिविटी हमारे पास चार्जिंग की आ रही या नहीं आ रही, क्योंकि हो सकता है हमारी बैटरी भी ख़राब हो। लेकिन यहाँ पे चार्जिंग का करंट बिल्कुल नहीं आ रहा। मैंने चेक किया है मीटर से। ये हमारा जैक का ही फॉल्ट है, इसका हमें जैक ही चेंज करना पड़ेगा। आइए इसे खोल लेते हैं। पहले इसके सिर्फ 3 पेज होते हैं जो कि हमने खोल लेने हैं, और इसकी केसिंग को हमने एहतियात से उतार लेना है। ये देखें, इस तरीके से हमने इसकी केसिंग को उतार लेना है। पहले इसका फ्रंट उतरेगा, फिर इसकी बैक उतरेगी। ये देखें, इस तरीके से हमने इसको खोल लेना है। आपको ये बात बता देंगे, इसका जो जैक होता है चार्जिंग वाला, वो 7 पॉइंट वाला होता है, जो कि आम नहीं मिलता। मिल तो जाता है काफ़ी ढूंढने से, लेकिन आम रूटीन में नहीं मिलता। हमने इसकी जगह एक और यूनिवर्सल जैक लगाना है, जो कि एंड्रॉयड को भी लग जाता है और इसको भी। इसके लगाने का तरीका सेम ही है, वो हम आपको सिखा देंगे अभी। ये देखें, ये जैक है। हाँ, आपको इसको लगाना सिखाते हैं, कैसे लगाना है इसको। इस जो जैक है, इसके जो हमने नफ़ी वाला पॉइंट है, ये देखें, जो इसका इस तरफ से पहला पॉइंट है ना, जो ऐसे रखेंगे जैक को, तो हमारे सीधा की तरह जो पहला पॉइंट है, उसको हमने जैक की बॉडी के साथ सोल्ड कर देना है। ये देखिए, इस तरह से इसको मैंने मोड़ देना है पॉइंट को, बिल्कुल इस तरीके से, और कावे के ज़रिए हमने इसको सोल्ड कर देना है। वो जो पॉइंट होगा हमारा इसकी बॉडी के साथ, जैक की बॉडी के साथ लग जाएगा, और जब हम मोबाइल में जैक को लगाएंगे तो ये पॉइंट हमारा अर्थ का बन जाएगा। ये देखें, इस तरीके से हमने इसको सोल्ड कर लेना है। और जो इसके ऑपोजिट पॉइंट है, दूसरी तरफ से पहला पॉइंट, उसको हमने जंपर वायर एक लगा लेनी है। इसको पहले हमने पॉइंट को सोल्ड करना है, इस तरीके से सोल्ड हो गया है। अब हमने अपनी जंपर वायर लेनी है। जंपर वायर के किनारे को हमने सोल्ड कर लेना है, ताकि उसका एनामल उतर जाए और सोल्ड भी हो जाए। इस तरीके से हमने उसको सोल्ड कर लेना है। ये देखें, अब हमने इस जंपर वायर को जो पॉइंट हमने सोल्ड किया था उससे लगा देना है। ये देखें, इस तरीके से इतना हमने इसको काट लेना है, जितनी हमें चाहिए बस। ठीक है, और इसके दूसरे सिरे को भी हमने सोल्ड कर लेना है जंपर वायर के। ठीक है। अच्छा, अब हमने क्या करना है, इसके जैक के नीचे वाले हिस्से में सोल्डर लगाना है, इस तरीके से लग गया है। और हमने इसकी जो टांगें हैं दोनों साइडों वाली, उनको हमने चिमटी के ज़रिए तोड़ देना है, क्योंकि उनका हमारे पास अब कोई काम नहीं है फ़िलहाल। ये देखिए, इनको ऐसे ना चिमटी के ज़रिए मोड़ के हमने इनको तोड़ देना है। ये देखें, इस तरीके से हमने इसको बारी बारी दोनों टांगों को हमने तोड़ देना है। ये देखें, ठीक है। अब हमारा ये जैक है, ये लगाने के लिए तैयार है। अब हमने क्या करना है कि हीट गन के ज़रिए
जैक का जो पॉइंट है जहाँ पे जैक लगना है उसको हमने नीचे से हीट देनी है। ऐसे हमने बोर्ड को किनारे पर रख लेना है और हीट करने की जो नोज़ल है वो उसके नीचे से लानी है हमने, और ऐसे हमने इसको हीट देनी है। और जब हमारा सोल्डर मेल्ट हो जाएगा तो हमने इस जैक को उसके ऊपर रख देना है, और रखना बिल्कुल दरमियान में है। ये देखें, इस हिसाब से रखना है कि वो बिल्कुल ही दरमियान में आए और आगे पीछे ना हो, ताकि फिटिंग करते वक्त हमें मुश्किल ना हो। ये देखें, इस तरीके से हमने इसको लगा देना है। अगर हमारा आगे पीछे हो रहा है तो हम इसको चिमटी के ज़रिए भी इसकी हम जो है जगह उसको सही कर सकते हैं। लेकिन जैक लग गया हमारा, ठीक है। जैक हमारा बिल्कुल ओके लग गया है, बोर्ड के साथ फिक्स हो गया है। अब हमारा दूसरा काम ये है कि हमने जो जंपर वायर छोड़ी थी उसका हमने दूसरा सिरा कहाँ लगाना है, वह मीटर के ज़रिए चेक करेंगे इसकी कनेक्टिविटी चार्जिंग वाली कहाँ पे आ रही है। ये देखें, पहले से ये दूसरा पॉइंट है राइट साइड में, पहले से दूसरा पॉइंट जो है इसमें हमारी चार्जिंग वाली कनेक्टिविटी आ रही है। तो हमने अपने जंपर वाले दूसरे हिस्से को हमने यहाँ लगाना है। यहाँ पे कनेक्टिविटी आ रही है, ये देखें। इसको मैंने अच्छी तरह चेक कर लेना है कि हमारी कनेक्टिविटी यहाँ आ रही है सही तरह। ठीक है, मैं आपको क्लोज करके दिखाता हूँ। ये देखें, ये हमारा जैक लगा हुआ है और ये नीचे उसके पॉइंट हैं चार्जिंग वाले, और इनमें से हमारी कनेक्टिविटी दूसरे पॉइंट पे आ रही है। ये देखें, ये हमारा पॉइंट है जिससे मैंने ये निशान लगाया है। ये देखें, इसके साथ हमने जंपर कर देना है अपने पॉइंट, दूसरी वायर को, जंपर वायर को हमने इसके साथ जंपर कर देना है। ये देखें, इस तरीके से हम इसको चिमटी से पकड़ के कावी के ज़रिए हमने अपनी जंपर वायर को उस पॉइंट के साथ जंपर कर देना है। ठीक है, उम्मीद है आपको समझ आ रही होगी। जंपर करके हमने तार को, जंपर वायर को ज़रा अच्छी तरह साइड में बिठा देना है। देख लेते हैं जंपर हमारा सही लग गया या नहीं। ठीक है, ठीक लग गया है। और अब हमने इसको पहले चेक कर लेना है मीटर के साथ कि हमारा ये जैक जो है चार्जिंग कर रहा है या नहीं। मीटर को हमने 10 वोल्ट पे रखना है। ठीक है, इसको हमने अब चेक कर लेना है कि हमारे बैटरी तक करंट आ रहा है या नहीं। ये देखें, करंट बिल्कुल ठीक आ रहा है, जैक हमारा बिल्कुल ठीक लग गया है। अब हमने इसको फिट करना है केसिंग में। इस तरीके से पहले हमने एलसीडी को बिठा लेना है, फिर पहले हमने इसको बैक पे रख फिट करना है बोर्ड को। ये देखें, जैक हमारा बिल्कुल ठीक बैठा है, अपनी जगह पे आया है बिल्कुल। इसकी एलसीडी को अगर में साफ़ कर लेना है और फिर इसको हमने इसकी केसिंग हमने लगा देनी है इस तरीके से। इसके माइक है इधर, इसको ध्यान से बंद करते हैं यहाँ से। इसके लॉक सारे बिठा लेने हमने। इसकी बैटरी लगा के अब चेक कर लेते हैं कि हमारा मोबाइल चार्जिंग कर रहा है या नहीं।
चार्जिंग पे मैंने इसको लगा दिया है। ये देखें चार्जिंग करना शुरू कर दिया हमारे मोबाइल ने। वीडियो देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।